As you know, for COVID-19, plasma therapy is one of the tested and proven treatment modalities. So if you see in our Arunachal Pradesh, we have in two places, in Pasighat and TRIMS, plasmapheresis machines have been installed. But then there is an acute shortage of plasma, as many haven't come forward to give their plasma, those who have recovered from COVID-19. Hence, we have organized this small press meet to request all those who have recovered from COVID-19, so that they can be also of use to the society, and they can also be a COVID warrior. So basically, if you see in the treatment protocol, if you see plasma therapy has been, as I said, has been tested and proven, and it has shown encouraging results, especially if you see the Assam perspective. They have seen that the plasma therapy has shown very good results. So since we already have two plasmapheresis machines here, so hence we, the Indian Medical Association Arunachal Pradesh branch, thought to organize the first plasma donation drive in our state. So we have organized it from 23rd to 28th of this month, and we had requested our Honorable CM Saab. So he was very readily, and he gave one appreciation letter, and also we will be distributing that appreciation letter to all the plasma donors. As you know, in other states they give various incentives to the plasma donors, but in our state, as I think if you see in compared to other states, we are a bit late, but nevertheless there are many who require plasma therapy, and also in future also there would be requirement for the plasma. Hence we need to stock plasma for our future severe COVID-19 patients. So if you see, COVID is not yet over in our state also, in the worldwide also. Hence, we have to be prepared for the worst. And if you see the overall trend, there is a decline definitely. But then this decline, we can't be complacent, because there are several reasons why many cases are not coming up. Because you people also must be knowing that many who are having COVID-19, because of the stigma, they are not coming forward for testing. Hence, if you see, our testing rates also have gone down in the last few weeks also. And as of now, if you see, we have around, I think, 16,000 cases. But the good part is that our recovery rate is very, very good. And death also is very less. It's around, till yesterday, it was 49. So, we have to be prepared, I said already. Hence, we have to arm ourselves with whatever modalities we have. Hence, we are going ahead with this plasma donation drive. So, we'll be organizing it in TRIMS from 23rd to 28th. And we request all those who have recovered in recent times from COVID-19 to come forward and serve the humanity, because it is your chance to serve the humanity now. We all appreciate and we all empathize with whatever you have gone through, because you also have suffered from COVID-19. You must have gone through tremendous emotional trauma and also physical discomfort also because of your suffering. But now this is the chance to give back to your society. Hence, we request each and everyone who have recovered from COVID-19 to come forward and join in our movement. So I'd request Dr. Kesa Wangdi Tongdok, who is our Vice President, to speak more on plasma therapy. As you all know, COVID एक ऐसा बीमारी है जिसे कोई specific treatment नहीं है. तो any means which helps in saving lives or helps in decreasing the severity of the disease is taken as a part of treatment. And we always find new ways. जैसे पहले बताया गया कि hydroxychloroquine का उसका role है, अभी remdesivir का injection का role है. Plasma therapy has also been tried and tested in many places all across the world, और उसका benefits भी मिला है. तो हमारे यहाँ पे अभी शुरू नहीं हुआ था, but as you all know, we have had 49 deaths till now. But if we had plasma therapy from before, maybe one or two deaths could have been prevented, we can say that.
तो अभी जो है सिंस वी हैव द फैसिलिटीज वी आर स्टार्टिंग दिस प्लाज्मा थेरेपी. व्हाई इट इज़ रिक्वायर्ड, व्हाट इज़ द एडवांटेज ऑफ प्लाज्मा थेरेपी, उसमें होता क्या है? एक्चुअली इट इज़ गिवन एज अ थेरापिटिक मीन्स, मतलब वो ट्रीटमेंट के लिए होता है. एंड इट इज़ द प्लाज्मा, प्लाज्मा इज पार्ट ऑफ द ब्लड विच डजंट कंसिस्ट ऑफ द ब्लड सेल्स. इट इज काइंड ऑफ अ क्लियर स्ट्रॉ कलर्ड लिक्विड. जब जब सेडिमेंटेशन हो जाता है ब्लड सेल्स का कम्प्लीटली, जो क्लियर लिक्विड जो बचता है दैट इज़ प्लाज्मा. तो उसमें जो है दैट दैट इज़ टेकन फ्रॉम ए पेशेंट हु हैज़ रिकवर्ड फ्रॉम कोविड 19. तो आफ्टर 28 डेज, फर्स्ट उसका इन्फेक्शन जब डिटेक्ट हो जाता है, 28 डेज होने के बाद ही बिकम्स सेफ फॉर गिविंग प्लाज्मा टू अदर पेशेंट्स. अब प्लाज्मा में क्यों वी वॉन्ट टू गिव प्लाज्मा, बिकॉज दे दीज पेशेंट्स दे डेवलप एंटीबॉडीज अगेंस्ट द वायरस. तो जब प्लाज्मा देंगे तो दैट एंटीबॉडी विल हेल्प इन कम्बैटिंग द वायरस. तो प्लाज्मा में एंटीबॉडीज होता है, तो इसी एंटीबॉडीज के जरिए जो है वो डायरेक्ट जो है वायरस, जो बीमार व्यक्ति है उसका वो प्लाज्मा के अंदर जो एंटीबॉडी है वो वायरस को फाइट करके डिजीज़ का सीवियरिटी को कम्बैट करने में हमें मदद देगी. तो द सोल पर्पस ऑफ और द सोल फोकस ऑफ ट्रीटमेंट ऑफ कोविड इज़ टू सेव लाइव्स. क्योंकि ज़्यादातर को तो माइल्ड एंड मॉडरेट डिजीज से ठीक हो जाता, बट वी हैव टू फोकस ऑन दोज पीपल हु हैव सीवियर डिजीज एंड देन उनको डेथ से बचाना है. तो प्लाज्मा थेरेपी इज फोकस्ड ऑन दैट ओनली. तो इसमें ये है कि लाइक यू गेट डायरेक्ट एंटीबॉडीज फ्रॉम द रिकवर्ड पेशेंट्स, तो डायरेक्ट उसका जो बेनिफिट मिलता है पेशेंट को. ऑफकोर्स कुछ कुछ ऐसा भी होता है कि एंटीबॉडी लेवल्स डिफरेंट होता है डिफरेंट पर्सनस में. सम मे नॉट फॉर्म दैट अमाउंट ऑफ एंटीबॉडीज, बट फिर भी थोड़ा बहुत मिलने से भी वो फायदेमंद रहता है. पेशेंट का अपना भी एंटीबॉडीज होता है, प्लस बाहर से एंटीबॉडीज को डायरेक्ट भी मिलेगा. तो दिस इज ए थेरेपेटिक मीन्स. वैक्सीन और इसमें डिफरेंस ये है कि वैक्सीन इज ए प्रिवेंटिव मेजर, इट इज़ नॉट अ ट्रीटमेंट, इट इज़ अ प्रिवेंटिव मेजर. बट प्लाज्मा थेरेपी इज, इट इज़ अ ट्रीटमेंट, पार्ट ऑफ ए ट्रीटमेंट, वो थेरेपेटिक मेजर है. तो वैक्सीन में क्या हो कि ये वन यू इंजेक्ट, उसके बाद द बॉडी टेक्स टाइम टू डेवलप एंटीबॉडीज. से आफ्टर 1 month ओनली एंटीबॉडीज विल स्टार्ट डेवलपिंग. तो ऐसा करके प्रिवेंट करता है. लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि डायरेक्ट एंटीबॉडीज आपके अंदर डाल देते हैं, ऑलरेडी फॉर्म्ड एंटीबॉडीज फ्रॉम ए प्रीवियस पेशेंट हु हैज़ रिकवर्ड. तो वो एडवांटेज रहता है. तो द मेन एज आई टोल्ड यू कि उसमें जो है पेशेंट का जो मॉडरेट डिजीज को वी वॉन्ट टू प्रिवेंट फ्रॉम डिटेरियरेटिंग इंटू ए सीवियर डिजीज. तो इसके लिए जो है प्लाज्मा थेरेपी का रोल पाया गया है. तो आई थिंक इट विल बी वेरी हेल्पफुल in our state also, and once we start, I think many people will come forward to donate plasma. Plasma therapy हम किसके लिए चाहिए? जो COVID ICU में हैं और जो serious हैं उनके लिए ही चाहिए. और इसलिए जो जो recovered हो चुका है especially last 2 months में, उनको आगे आके अपना जो plasma देना है. तो plasma देने के लिए क्या क्या conditions हैं? Who can donate actually? तो जो जो रिकवरी हुआ है, जो प्रीवियस 1 साल में या फिर 6 मंथ में जो रिकवरी हुआ है उनको नहीं चाहिए. दो टू मंथ्स का मीन्स पॉजिटिव हुआ है 2 मंथ्स कोविड कन्फर्म्ड, और जो सिम्टोमेटिक और एसिम्टोमेटिक दोनों ही दे सकता है. और उसमें रिकवरी होके फिर निगेटिव होना है. तो निगेटिव होके 28 डेज पार हो जाना चाहिए. मीन्स आफ्टर निगेटिव 28 डेज का बाद ही आप प्लाज्मा दे सकता है. उसके बाद जो एज ग्रुप है, एज ग्रुप जैसे हम लोग रखा गया है कि 18 टू 60 इयर्स. उसके बाद बॉडी वेट सर्टेन लेवल होता है, 50 केजी का ऊपर जो है वो दे सकेंगे. उसके बाद सेक्स में स्पेशली मेल को हम लोग प्रिफर करता है. फीमेल जो जिसका प्रेगनेंसी नहीं हुआ है कभी भी, वो दे सकता है. जो प्रेग्नेंट हुआ है कभी, यानी कि जो मैरिड है, जो जिसका बच्चा हुआ है, उसको एडवाइस नहीं किया जाता है. उसमें सर्टेन रीजंस है, जैसे कि पार्टनर का जो जेनेटिक मेटेरियल्स उसमें ट्रांसमिट होता है बेबी मदर में, तो कभी कभी क्या होता है कि उसका एंटीबॉडी जो ऑलरेडी फॉर्म हो चुका होता है उसका अगेंस्ट में, तो ये कभी कभी ट्रांसफ्यूजन रिएक्शन होता है. तो इसलिए हम लोग फीमेल जो कंसीव हुआ है उसको एडवाइस नहीं किया जाता है. उसके बाद जो ट्रांसमिसिबल डिजीज़ है, जो ब्लड ट्रांसफ्यूजन में जो होता है, तो वो लोग नहीं दे सकेंगे. अदरवाइज जो और स्पेशली जो जिसका हीमोग्लोबिन लेवल एटलीस्ट 12 ग्राम परसेंट होना चाहिए. तो ये सब कंडीशंस है तो जो दे सकता है. इसलिए जो जो रिकवर्ड हुआ है उनको हम लोग फिर से अपील कर रहा हूँ. हम लोग 23rd से 28 तक
प्लाज्मा डोनेशंस कैंप लगा रहा है आईएमए का तरफ से, और रजिस्ट्रेशन अभी स्टार्ट है। हम लोग ऑलरेडी नंबर जारी किया गया है, जो जो दोस्त हुआ इंटरेस्टेड वो लोग आके अपना जो प्लाज्मा देना है। और प्लाज्मा देने का लोग क्यों नहीं आते हैं, क्योंकि हमारा यहाँ पे रिकवरी अभी देखा गया तो मोर देन 14,000 पेशेंट जो कोविड से रिकवर्ड हुआ है, लेकिन अब तक ओनली 8-9 डे चुका है। लोग क्यों नहीं आते हैं, इसका कारण है कि हम लोग ऐसे लगा रहे हैं कि उनको कुछ मिसकंसेप्शन है, क्योंकि एक ह्यूमन का एक साइकोलॉजी होता है कि वो खुद बीमार से रिकवर्ड हुआ है, फिर रिकवर होके फिर उसको अगर ब्लड दो या प्लाज्मा दो बोलने से उसको एक साइकोलॉजिकली अगर हम अभी प्लाज्मा देंगे तो हमको ज़्यादा वीकनेस हो सकता है या फिर ज़्यादा बीमार हो सकता है, ऐसा उनको भावना होता है। तो इसलिए हम लोग ये क्लियर करना चाहता है, क्योंकि हम साइंटिफिकली देखा गया है कि हमारा ब्लड में 26 मिलीलीटर पर बॉडी वेट उसमें एक्सेस रहता है, तो इसलिए 400 हम लोग ml ही लेता है प्लाज्मा लेने से, तो 400 अगर जाने से भी उसको इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा। और मोर ओवर विद इन 24 to 48 hours न्यू प्लाज्मा फॉर्मेशन होंगे, तो इसलिए हमको ज़्यादा चिंता करने का बात नहीं कि हम ज़्यादा वीकनेस होंगे या फिर मैं बीमार हो जाऊँगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप आके दे सकते हैं, आपका जो ब्लड जो है ये जिसे आप विद इन 1 month में आप 2 बार दे सकता है प्लाज्मा 2 बार दे सकता है 14 to 15 डेज़ का गैप में, और आपका एक प्लाज्मा यूनिट से 2 patients को आप बचा सकते हैं, यानी कि आप एक ही मंथ में 4 क्रिटिकली इल पेशेंट को बचा सकता है। ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हमारा जो अभी का स्ट्रेटजी है गवर्नमेंट ऑफ अरुणाचल प्रदेश, यानी कि एक बार कम्युनिटी स्प्रेड हो जाने के बाद आवर मोटो इज़ टू प्रिवेंट डेथ, जितना हो सके हम डेथ को प्रिवेंट करना है, और उसी स्ट्रेटजी में प्लाज्मा डोनेशन भी और प्लाज्मा थेरेपी भी आता है। तो आपका जो ब्लड से 4 आदमी को बचा सकता है, तो हम क्यों ना आप आके दें, और उसका वजह से आपको कुछ हानिकारक तो नहीं हो रहा है, यानी कि आप हमें साथ दे रहे हैं और अपना जो अपनों को बचा रहे हैं। तो उसके बाद ये फिर इसका कोई कोई ऐसा साइड इफ़ेक्ट क्या क्या प्रिकॉशंस लेना होता है, जैसे कि आपको कल जब देने आएंगे तो प्रीवियस नाइट में आपको अल्कोहल वगैरह नहीं लेना है। उसके बाद जब आने के बाद आपका जो प्रोसीड्यूर्स नॉर्मल प्रोसीड्यूर्स कैसे हैं, नॉर्मल प्रोसीड्यूर ये है कि आप जैसे ब्लड ट्रांसफ्यूजन जैसे ब्लड डोनेशन जो नॉर्मल ब्लड डोनेशन से इसी तरह ही है, आप जब आएंगे तो हम कुछ इंटरव्यू लेंगे, कुछ आपका हिस्ट्री वगैरह लेंगे, बेसिक एग्जामिनेशंस करेंगे, उसके बाद आप जब क्वालिफाई हो जाएंगे तो फिर आपको एक जगह में ब्लीडिंग एरिया में ले जाएंगे। तो ब्लीडिंग का भी थोड़ा सा डिफरेंस है, जैसे ब्लड डोनेशन में थोड़ा सा कम समय लेता है और प्लाज्मा हार्वेस्ट में थोड़ा 45 minutes आपको लेटना होता है, और वो जो सर्टेन आपका मशीन में कनेक्शन होंगे। उसके बाद जब प्लाज्मा हार्वेस्ट करके जो बाकी जैसे सर ने बताया जैसे RBC हो गया, रेड ब्लड सेल हो गया, या प्लेटलेट्स वगैरह जो ब्लड का जो सेल है जो प्लाज्मा का कंपोनेंट में नहीं आता है वो ऑटोमेटिकली आपका बदन में वापस चला जाता है, वो मशीन उसको ऑटोमेटिकली सेपरेट करते हैं। उसके बाद वो सेपरेट करके जब 400 ml हो जाने के बाद आपको रेस्ट के लिए बोलेंगे, 15 मिनट्स आपको मिनिमम रेस्ट करना होता है ट्रांसफ्यूजन के बाद आपको देने के बाद, और कुछ रिफ्रेशमेंट आपको लेना होता है। और उसके बाद सुबह में आप जब देने आएंगे तो अच्छी तरह से ब्रेकफास्ट लेना पड़ता है। तो ये सब छोटा छोटा प्रिकॉशंस है, वही आपको लेना है।